सो हे गाइस, सुबह का वक्त जैसे कि मैंने बोला था घर का काम चालू है, तो बहुत दिनों बाद मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। अभी घर के कॉलम वॉलम सब खड़े हो चुके हैं। मैंने लेआउटिंग के टाइम पे वीडियो बनाया था, अभी सीधा कॉलम खड़े हो चुके हैं। तो चलो देख लो, तो ये कॉलम खड़े हो चुकी है। पूरे 15 कॉलम। ये हम बहुत दिनों बाद वीडियो शूट किया। तबीयत खराब होने की वजह से सो फेम ब्रो